हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाद पेशी आपका होस्ट व्लॉगर 25 के साथ। मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बारिश शुरू हो गई है, बड़ी ज़बरदस्त। वीडियो बनाने लगा था, मैंने कहा ज़रा वीडियो बनाएं और ज़रा अपना वीडियो को एंजॉय करें। ले जी, बैसाख 2026 की तैयारी शुरू हो गई है। बच्चे आज भी लेके आए हूँ, बच्चे छोड़े हैं सारे लाके। रंग इंशाल्लाह बस 1-2 दिन में रंग लगाते हैं। और 2026 बारिश बड़ी तेज़ शुरू हो गई है। ले जी, आज आपको प्रोफेसर के कबूतर के लिए भी आज आपको वीडियो बनाएंगे और वीडियो आपको शो करेंगे अपना फैंसी बर्ड्स की। देखिए ज़रा वीडियो इंशाल्लाह फिर बनाएंगे। बारिश होगी तेज, फैंसी बर्ड्स देखिए जी दोस्तों। ये ज़रा शौक कीजिएगा, जिन पर बर्ड्स का मैं बता रहा था सहारनपुरी, वो ये बर्ड्स हैं। ये दोनों पेयर हैं, पेयर लगे हुए हैं और 2 बार बच्चे पाल चुके हैं। लेकिन वो दोस्त इनके बच्चे ले गए थे, शौक से बच्चे लेके गए हैं दोस्तों। नायाब तरीन है, ये नायाब बर्ड्स हैं। ये रेड कलर में है, ये देखें, ये पेयर है। ये जो आप देख रहे हैं ये पेयर है और वो ये वाला ये एक पेयर है। ये दोनों 2-2 बार यहाँ पे ब्रीड कर चुके हैं, बच्चे पाल चुके हैं और इनके दोस्त बच्चे ले गए थे। मैं क्या दोस्तानों दें तो बेहतर है इन्होंने सेल आउट कर दिए। और देखिए ज़रा इन बर्ड्स के बारे में, ये वो है लाल बर्ड्स। ये दोस्तों ऑफ वाइट, ये ब्राउन नहीं कहलाते, ये कहलाते हैं रेड कलर के बर्ड्स। और ये वो बर्ड्स हैं जिनके बारे में कॉल मशहूर है कि जो सुर्ख कबूतर है ना, वो रिज़्क़ का इजाफा करते हैं। ये कॉल है, मैंने सुना हुआ है, बुजुर्गों का कॉल है कि रेड कलर के कबूतर जो है ना घर में इसका रिज़्क़ का करते हैं। इनकी चोंचें देखें ज़रा, चोंचें देखिए कैसी शानदार है। एक मिनट हैरिएगा, ये ज़रा चोंच देखें दोस्तों। एंटीक बर्ड्स हैं, सहारनपुरी। ये देखिएगा इनकी चोंचें देखिए कैसी खूबसूरत चोंचें हैं। आइज़ का शौक करें। जो दोस्त है ना ज़रा फैंसी के दिल दादा, इंशाल्लाह उनके लिए है। यार मैंने बड़ा महंगा ये लिया हुआ है, एंटीक महंगा लिया हुआ है। ये नीचे वाला पेयर है, ऊपर वाला पेयर है। ये देखें, ये इस तरह करके है। और देखिएगा इनका शौक कीजिएगा, आप देखेंगे हैरान रह जाएंगे। ये देखें, मुकम्मल हेल्दी हैं, हर तरह की इनकी बच्चा देने की गारंटी है। ये अंडों पे इनकी फीमेल्स भी आई हैं, फीमेल्स अंडों पे आई हैं। आप देखें ज़रा, एक्टिव है, वैक्सीनेटेड है। सबसे बड़ी बात है, ये कीमती बर्ड्स हैं, वैक्सीनेटेड हैं। जो भाई इंटरेस्ट रखता हो सहारनपुरी और फैंसी बर्ड्स में, यानी कि फैंसी बर्ड्स का दिल दादा हो, सिर्फ वो है। ये मैं अपने शौक के लिए लेके आया था। मैं कहा चलें जी ज़रा शौक करें ज़रा इसका भी। तो मैंने कहा आज आपको एंटीक दिखाएं। और ये बहुत ही मुनासिब कीमत पे हैं, क्योंकि ये एक जिसे कहते हैं इंतहाई क्वालिटी वाला और एंटीक बर्ड्स है। यूनिक बर्ड का आप कह लें इसको, कि ये बहुत कम मिलेंगे। मेरा नहीं ख्याल पूरे पाकिस्तान में रेड कलर में आपको ये बर्ड मिलेगा। रेड कलर में बहुत कम आपको ये बर्ड मिलेगा। देखें इसकी चोंचें देखें ज़रा, मैंने आपको बताया इसकी चोंचों का ज़रा शौक करेंगे। ये देखें ज़रा, ये देखें आंखें देखें इनकी ज़रा दोस्तों। ये तो अब बहुत रेयर रह गए हुए हैं, बहुत कम रह गए हुए हैं बर्ड्स इस तरह के। ये देखें, ये शौक करें ज़रा। ये इनकी फीमेल्स हैं, ये जो है ना, ये अंडों पे आई हुई हैं। मैंने आपको बताया 2 बार यहाँ पे ये ब्रीडिंग कर चुकी हैं। ये है जी जैनवन सुर्ख, ये सुर्ख सहारनपुरी कराते हैं। और वो भाई जो कि यूनिक बर्ड्स के फैंस हैं, सिर्फ वो रब्ता करें, इंतहाई मुनासिब कीमत पे लेके जाएं। और इनकी वैक्सीन हुई है और इंतहाई मुनासिब कीमत जिसे कहते हैं। ये थे जी सहारनपुरी कबूतर। मैंने कहा मैं आपसे शेयर करूं, सुर्ख सहारनपुरी, रेड सहारनपुरी। ये देखें ज़रा, बर्ड का शौक करें ज़रा, कैसा खूबसूरत बर्ड है। इनके पंजे देखें, गर्दनें देखें कितनी लंबी है इनकी। और आंखें देखिए, आंखें भी सुर्ख आंखें हैं, यानी कि डायल इनका रेड है। और ये देखिएगा, ये जो बर्ड है ये फीमेल है। देखिएगा कैसा यूनिक बर्ड है दोस्तों। सबसे क्वालिटी की बात ये है कि ये बर्ड पेयर बने हुए हैं। इनमें आमतौर पे आपको जो देखने में मिलते हैं ना, वो पेयर नहीं होते, ये पेयर है। और 100% गारंटी के साथ पेयरिंग करके बता रहा हूँ आपको कि इनको पहले पेयर की है, इनकी ब्रीड ली है, तब जाके ये सेल आउट पे लगाए हैं। और इंतहाई मुनासिब कीमत पे जो आएगा भाई, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। बर्ड लेके जाएं और यूनिक बर्ड का जिसे कहते हैं ना, इसका ज़रा देखें, शौक देखें। लें जी, आपको एक और यूनिक बर्ड्स दिखाते हैं जी दोस्तों। ये देखिएगा जी, ये हैं जी लक्के कबूतर, वाइट लक्के। ये ज़रा क्रीच में है, क्रीच में ये अमेरिकन फैन टेल है।
देखें दोस्तों, इसमें कुछ घटिया नस्ल के भी आते हैं, वो जिसके पार तरह सीधे से होते हैं और जिसे कहते हैं दोम फैन की तरह पूरी तरह आगे नहीं होती है। ये फैन टेल है सारी, ये देखिएगा हर तरह से एक्टिव हैं और जिसे कहते हैं मुकम्मल हेल्दी हैं। इनकी भी वैक्सीन हुई हुई है और वो पीछे ब्लैक पेयर है। ये 2 वाइट लकों के पेयर हैं और ये ब्लैक वाला पेयर जो है ये नकाब पोश है। इनके पार जो होते हैं ना, जब पूरे निकलते हैं ये आगे की तरफ मुंह की तरफ पार कर लेते हैं। ये बड़ी एक्सपेंसिव ब्रीड है। ये ब्लैक वाला जो पेयर है ये भी लगा हुआ है, ये भी एक बार अंडे बच्चे कर चुका है। ये देखिए ये ब्लैक वाला पेयर है और ये जी 5 लके हैं, ये दोनों पेयर हैं लकों के और एक इनका बच्चा है। एक इनका बच्चा ये दरमियान वाला जो है ये बच्चा निकला है और ये दो हैं इनके। एक बच्चा मर गया था और एक ये है जी, ये रेड वाला भी उड़ के आ गया दी में। लेकिन ये ये भी जिसे कहते हैं इंतहाई मुनासिब कीमत पे। और मैं आपको पहले बता दूं, ये जो लके हैं ये लके वो वाले लके नहीं है जो आप बाज़ार के समझ रहे हैं। ये फैन टेल के लाते हैं। ये अमेरिकन ब्रीड है, यानी कि ये यहाँ की ब्रीड नहीं है, ये बाहर की ब्रीड है। ये देखें ये अमेरिकन ब्रीड है। ये है जी लके, ये भी फॉर सेल हैं और इंतहाई मुनासिब कीमत पे हैं। 2 वाइट लके हैं अमेरिकन फैन टेल और एक ब्लैक नकाबपोश, ये वाला पेयर है फॉर सेल ये जी। और एक बच्चा ये भी इनके साथ ये इकट्ठे ही सेल आउट कर रहे हैं। जो भाई फैंसी कबूतरों का हो फ़ैन हो वो रब्ता करे, इंशाल्लाह इंतहाई मुनासिब कीमत पे लेके जाए। और जिसे कहते हैं अपना बड़ा ख्याल रखें। ये थी जी आज की वीडियो, मैंने कहा आपके साथ शेयर करूं। ये जी 2 लकों के वाइट लकों के पेयर हैं और एक ब्लैक वाला पेयर है नकाब पोश कबूतरों का। अपना बड़ा ख्याल रखें। मैं हूं शहजाद कुरैशी, आपका होस्ट व्लॉगर पिजन स्टार के साथ। 2 जोड़े लकों के वाइट लकों के अमेरिकन फैन टेल और एक ये भी अमेरिकन ब्रीड है ब्लैक नकाब पोश की, इंतहाई मुनासिब कीमत पे। और एक बच्चा जो है ये भी इंतहाई मुनासिब कीमत पे है। तो ये इकट्ठे ही सेल आउट करने हैं। जो भाई इंटरेस्टेड हो रब्ता करें, इंतहाई मुनासिब कीमत पे लेके जाए। अपना बड़ा ख्याल रखें। मैं हूं शहजाद कुरैशी, आपका होस्ट व्लॉगर पिजन स्टार के साथ। अल्लाह हाफिज़।